एनी, अर्शी, थकी हुई लग रही हो। तुम चाहो तो हाफ डे ले सकती हो। कुछ पैसे चाहिए थे। वो मेरी बहन की शादी आ रही है ना, अगर थोड़ा एडवांस मिल जाता। मैं जानती हूँ रेस्टोरेंट के हालात थोड़े। परेशान नहीं हो अर्शी, तुम्हारी बहन मेरी बहन। तुम तैयारियां शुरू करो शादी की। तुम्हारी बहन की शादी अब मेरी जिम्मेदारी है। थैंक यू एनी, मैं नहीं जानती कि मैं ये एहसान तुम्हारा कैसे उतारूंगी। रिश्तों में एहसान नहीं होते अर्शी, बस तैयारियां शुरू करो। थैंक यू एनी, अल्लाह आपको बहुत इज्जत दे। आपने मेरी इज्जत रखी। चलती। आपने एनी को घर से निकालने के लिए, अपना मकसद पूरा करने के लिए ज़ाबियार की जिंदगी खतरे में डाल दी। कैसे बाप हैं आप? वीडियो कॉल, घर आना, सर्जरी की इजाजत ना देना, ये सब झूठ था। आपने एनी के साथ मैंने एनी के साथ जो किया बिल्कुल ठीक किया। आज नहीं तो कल उसको ज़ाबियार की जिंदगी से जाना ही था। आप किसी की कमजोरी का फायदा उठा के ये नहीं कर सकते। ये इन दोनों के साथ ज्यादती है। मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। क्या करोगी तुम? मैं ज़ाबियार को जाके सब सच सच बता दूंगी। ये जो तुम्हें और तुम्हारे बहन भाई को अय्याशी की जिंदगी मिली हुई है ना, एक लम्हा नहीं लगाऊंगा, छीन लूंगा मैं। हाथ में रहो अपनी। शादी करने का ये मतलब नहीं कि रिश्ते अजनबी हो जाए। मुझसे जुड़े रिश्ते मेरे लिए अहम हैं। मैं इनको निभाने के लिए इस घर से हमेशा हमेशा के लिए जा रही हूँ। तुम मेरी सबसे पसंदीदा साथी हो। हमने हर खुशी, हर जश्न, हर छोटे लम्हे एक साथ जिए हैं। और अब अर्शी को तुम्हारी जरूरत है। मुझे उम्मीद है कि तुम इस बार भी मेरा साथ दोगी। तुम जानती हो कि ये फैसला मेरे लिए कितना मुश्किल है, लेकिन शायद किसी की जिंदगी बचाने के लिए कीमत देनी पड़ेगी। आदिल, छवि, कैसे हो तुम दोनों? अपनी माँ से बात नहीं करोगे? कोई अपनी माँ से इस तरह मुंह मोड़ता है? छोड़कर भी तो आप ही गई थी मॉम। आपने ये भी नहीं सोचा कि आपके जाने के बाद हम लोग कितने अकेले हो जाएंगे, बिल्कुल जैसे खुले आसमान के नीचे तन्हा। मॉम, आपने बहुत गलत किया है। मेरी मोहब्बत को तो असूलों में बांट दिया। क्यों किया आपने ऐसा? दौलत की चकाचौंध ने मुझे अंधा कर दिया था। मैं समझती थी दौलत से मैं जिंदगी की हर खुशी खरीद सकती हूँ, अपनी औलाद के लिए भी। पर मैं भूल गई थी, औलाद से बढ़कर कोई दौलत नहीं होती। तुम दोनों अपनी माँ को माफ कर दो। प्लीज मॉम, प्लीज आप माफी मत मांगे। आप प्लीज हमें माफ कर दें। बदतमीजी तो हमने की आपके साथ, और हम भी आपके बिना नहीं रह सकते। अब तुम्हें क्या इनविटेशन देना पड़ेगा? भाई खुशनसीब हो तुम कि तुम्हारी माँ जिंदा है। उनका मान बढ़ाने के बजाय तुम मुंह मोड़ के खड़े हुए हो। क्या हो गया यार? कितनी देर नाराज रहोगे आदिल? मैं नाराज नहीं हूं, लेकिन आपको निदा को बहू की सूरत में कबूल करना पड़ेगा।
ये भी कोई कहने की बात है? निदा मेरे बेटे की पसंद है और ये मुझे दिल से कबूल है। और जाविया, मैं तुम्हारी भी मुजरिम हूँ। तारी अम्मी, मुझे कहने दो जाविया, सिकंदर और आलिया में अक्सर मेरी वजह से लड़ाई होती थी। लालच में थी ना, मैं किसी को खुश देख ही नहीं सकती थी। मुझे लगा अगर वो दोनों खुश रहेंगे तो मेरा सब कुछ छिन जाएगा। इनसिक्योर हो गई थी बेटा। ऐसे तो मेरा जुर्म नाकाबिले माफी, लेकिन हो सके तो मुझे माफ कर देना। कैसी बातें कह रही हैं आप? आपने माफी मांग तो ली। पर सावियार ऐसे खामोश क्यों चला गया यहाँ से? उसने कुछ कहा क्यों नहीं? उसको थोड़ा वक्त दे, समझ जाएगा वो। आप खुद को संभालें। आप दोनों साथ क्यों नहीं हैं? क्योंकि मैं समझती रही कि मैं ठीक हूँ और वो समझते रहे कि मैं गलत हूँ। वो मेरे पास आते रहे, मुझे मनाते रहे और मैं रूठी रही। मेरे शौहर ये कहा करते थे कि मोहब्बत में जीतता वही है जो थोड़ा सा झुक जाए, और मैं कहती थी कि फिर हारेगा कौन। और वक्त यूं ही गुजरता गया। फिर एक दिन वाकई वो हार मान गए और मैं अकेली रह गई। बेटा, कभी भी मोहब्बत को अना के तराजू में मत तोलना, क्योंकि जो शख्स तुम्हारे लिए दिल से सच्चा हो उससे एक कदम पीछे नहीं, एक कदम आगे बढ़कर बात करना। बेटा, खुद पर इतना ही जबर करना चाहिए जितना सहा जा सके। नहीं बुबू, मैं तो कोई जबर नहीं कर रही। मैं जानती हूँ तुम बहुत बहादुर हो। हर गम, हर दुख अकेले सह सकती हो, लेकिन ये रोग है बेटा, मत रोग लगाओ। रोक लो उसे, वो तुम्हारे पुकारने का मुंतजिर है। बहुत देर हो गई है। बेटा, मोहब्बत में कभी देर नहीं होती और निकाह में तो बहुत ताकत है। बस मुड़ के देखने का हौसला चाहिए। ये तुम्हारे घर के कागजात हैं। मैंने जो गजब किया था वो मैं तुम्हें वापस लौटा रही हूं। अगर मुझ जैसी सख्त औरत अपनी लालच और अना से पीछे हट सकती है तो तुम तो मोहब्बत करने वाली हो। बेटा, सावेर तुम्हारा इंतजार कर रहा है। अपने हक मांगने में कभी देर नहीं होती। जाओ और अपनी खुशियां समेट लो।